हेलो, वेलकम बैक, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम हैं पुणे स्टेशन में और चल पड़े हैं एक नए ब्लॉग के साथ। पुणे स्टेशन से ट्रेन है हमारी गोइंग टू लोनावला। तो दोस्तों, आज बहुत मज़ा आने वाला है ना। तो बने रहिए वीडियो में। और हमारी ट्रेन जाने वाली है 11:40 पे फ्रॉम प्लेटफॉर्म नंबर 5 इन पुणे स्टेशन। तो 1 आवर की जर्नी है गाइस, यहाँ से लोनावला, पुणे टू लोनावला। तो देखते हैं क्या क्या आज एक्सप्लोर करने को मिलता है। दोस्तों, लोनावला के स्टेशन में उतर गए हैं हम और अब जाएंगे हम अपने होटल। सो वी आर स्टेइंग इन द सिट्रस होटल लोनावला। तो इसके बाद चलते हैं होटल और आपको दिखाएंगे होटल। सिट्रस होटल काफ़ी अच्छा होटल है। इट्स अ चेन होटल एंड
आ गया है टैक्सी ऑटो स्टैंड लोनावला का, और वी आर थिंकिंग ऑफ टेकिंग ऑटो आई थिंक। और सुनने में आया कि सिट्रस होटल इज जस्ट नियर बाय, तो देखते हैं ऑटो वाले से पूछते हैं कितने पैसे लगेंगे टू रीच देयर। और ये है आई लव लोनावला। ये सिट्रस होटल जाना है। सिट्रस, हाँ ये सिट्रस होटल जाने का। सिट्रस कितना लोगे? सिट्रस 100 रुपये। कितना दूर है? ईस्ट और वेस्ट ऐसा दो जगह। अच्छा ठीक है ठीक है, चले। क्या बोल रहे हैं? 100 रुपीज लगेगा। ठीक है, हाँ 2%। तो हम ऑटो से जा रहे हैं दोस्तों। आई गेस इट्स नियर बाय, तो देखते हैं फिर। ये हुई स्टार्ट जर्नी ऑटो में, और हम जा रहे हैं